हो जाएगा। मर क्यों पेड़ दुखा मर क्यों पेड़ दुखा मेरो क्यों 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 मर क्यों 3 दिन हो गए मर पेट दुख रहा है अजवान मेथी सब दे दियो मैंने तो ब्रो फोटो बताइए एक काम बात तो मैं तो डॉक्टर करेंगे उसे डॉक्टर बेदरा से दिखा दे कोई यार तो थानो बताओ नहीं तो ठीक है आपने कल्याण देंगे ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय। ओम नमः शिवाय। आज तो मुर्गी को नहीं कोई दिखा है मुर्गी एक तो तब भी आ गई। बाबा जी को लगो बाबा जी मेरा टोटा वो पेट दुखा 3 दिन हो गया बाबा जी। बाबा जी मैं तो की को जाऊं बाबा जी बेटी मेरा टोटा वो 3 दिन हो गया पेट दुखा बाबा जी घड़ा टोटा का पेट दुखा बाबा जी आले बेटी आले बबूती हाथ मार ले तेरे टोटिए ने पानी के सागे दे दी और दिन के उगाली सार ले वो टोटो नहीं बाबा जी मेरा छोरा हो नाम टोटे टोकुन है मेरा छोरा बाबा जी तो नाम बांट ले तो छोड़ कर ले टोटा सिंह पोता सिंह कोई नाम है कि क्यों मारा देना बदनाम करो थे। पितर हो गया पितरे कौन हो गयो चलो घर आ रहो बाबा जी के अभी तो घरे छोड़ गए ले करो को सुड़ी नू पाले जी के पाजे पे बोर्डलो लगा ले करो माने क्यों बदनाम करो तो मैं तावड़ा हूं छोरा चक्कर में सारे ही छोड़िया ही घरे भूलिया ही मैं तू थारा का नहीं आई हूं मारा देना बदनाम करो फल सुड़ी नहीं और नहीं मैं करो पितर बतावा पितर हो गयो हो गए पितर चूड़ी नहीं बिंदनी नू पालिस नहीं पाजे बनी तेरा की स्वाद मैं तावड़ा में आई बाजी बाजी में बाबा जी बताओ कोई मेरा छोरा खातिर है करो मैं थारा का नहीं आई हूं और की को हां 50 किलो कणक हां 11 किलो गुड़ 5 किलो चीनी 2 किलो घी और 500 कपड़ा क्यों बाबा जी के नाम पे खड़ा थे बेटे सस्ता मजन तू जा घरे बाजा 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 जा बाजा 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 जीवड़ा बाजले आगा में जिक्र करेगी कल्याण भूमि में महाराज अरे वे अठो तो बाजना भाई तो गांव और देखा डांग बड्डी रो अगलो गांव और पर देखा पा तो कोई बाजले ठीक रहो अठो समझ मतंगे अठो बाजनो ठीक है बागर जगह में कह देगी मारी जावना जय बोले बोले आजकल लोग ऐसे काम बन के कंपेयर के लोग मतलब बदनाम करने लग रहे हैं हमारे बच्चा करने लग रहे हैं कोई चीज़ करने लग रहे हैं और बंसी करो ऐसे लोगों को बेस्ट चीज़ों में कोई असली चीज़ को नहीं लेकिन संदेश मान के आत्मा का तो लाइक करिए शेयर करिए दोस्तों राम राम जय भारत जय कमेंट करना मत ना भूलियो।